Hello everyone, welcome to Study Life. Today we're going to discuss a very interesting and a very important chapter from 12th point of view, which is control and coordination. Okay, now control and coordination is a very very elaborate and a very detailed chapter. Humko iska, you know, we have to understand from base, and then we have to slowly and steadily understand the most complex levels. So we are going to go through the base, and then we're going to tackle the most complexities of this chapter as well. So now when we talk about this chapter, it is we have to note that when we talk about any kind of unicellular organisms, okay, now unicellular organisms ka andar ka jo organization hai wo aap agree karoge ki it is very very simple. Yes, organization in terms of their function, their structure, so it is very very simple. Yes, but when we talk about a very complex body, okay, agar main same cheez multicellular organisms ke bare mein agar main baat karta hu, to multicellular organisms need to have two important things. Unke paas organs bhi hona chahiye and unke paas organ system bhi hona chahiye. Now why is this required? Yes, organs and organ system matlab kya? Collectively multiple group of organs will come together and they're going to form what is called as organ system. So organ system and organs in place will ensure that respective function which has been there for that particular organ or organ system is functioning properly. So hamara intention ye hai. Now why do we have to have this? So ek basic purpose hota hai iske liye ki hum log ko ek स्टेबिलिटी मेंटेन करना काफ़ी ज़रूरी है, एंड दैट स्टेबिलिटी इज़ वॉट इज़ कॉल्ड एज होम्योस्टैसिस. नाउ होम्योस्टैसिस इन जनरल स्टेट इज़ वॉट इज़ कॉल्ड एज ऑफ मेंटेनेंस ऑफ स्टेडी स्टेट. मतलब जब आपका बॉडी इक्विलिब्रियम स्टेट में होता है, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम इट इज़ कॉल्ड एज होम्योस्टैटिक और होम्योस्टैसिस. मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में अगर मैं प्लांट्स का बात करूँ, तो प्लांट्स कैन ऑल्सो हैव डिफरेंट कोऑर्डिनेशन मैकेनिज्म्स. दे कैन ऑल्सो शो कंट्रोल एंड दे कैन ऑल्सो शो कोऑर्डिनेशन. ठीक है, तो प्लांट्स भी ये चीज़ हमको दिखा सकते हैं, बल्कि दिखाते भी है विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ मूवमेंट्स. यस, अलग अलग टाइप के मूवमेंट्स हो सकते हैं. यू मस्ट हैव स्टडीड दिस इन लोअर क्लासेस, जैसे फॉर एग्जाम्पल फोटोट्रॉपिक. Yes, then you have chemotropic, then you have hydrotropic, then you have gravitropic, etc. So different kinds of movements are shown by plants when it comes to control and coordination both. ठीक है, बट जब हम लोग एनिमल्स के बारे में बात करते हैं, एंड ऑल द हायर एनिमल्स, एंड स्पेसिफिकली वेन वी टॉक अबाउट यू नो हायर वर्टिब्रेट्स. ठीक है, जब हम लोग हायर वर्टिब्रेट्स के बारे में बात करते हैं, at that point of time you should, you know, the control and coordination is done by both electrical and chemical signals. So matlab electrical signals bhi ye look after karta hai, chemical signals bhi ye look after karta hai, and therefore higher vertebrates ke andar animals will do show control and coordination with the help of electrical and chemical signals. Now iske liye hi animals ke andar ek designated system hai jo ye make sure karta hai, and that system which is looking after the control and coordination is what is called as nervous system. Yes, nervous system is the one which is making sure that everything is in place, every mechanism is in place, हमारा body का हर एक function एकदम steadily चल रहा है. So all of these things are there. But हम लोग सबसे पहले अगर even you know individually अगर हम लोग बात करें, तो lower organisms जो है ना guys, ठीक है, lower organisms जैसे for example अगर मैं बात करूँ sponges, that is अगर मैं बात करूँ porifera का, now these are the most प्रिमिटिव. आपने एनिमल किंगडम में पढ़ा रहेगा ये 11th स्टैंडर्ड में, द मोस्ट प्रिमिटिव एनिमल्स. तो इन द एंटायर एनिमल किंगडम पॉरीफेरा इज द फर्स्ट प्रिमिटिव एनिमल विच वी हैव सीन. अगर मैं बात करता हूँ प्रिमिटिव है, तो डेफिनेटली इनके फंक्शंस भी, कैन आई से इनके जो फंक्शंस रहेंगे वो भी कैसे होने वाले, इवन दे आर गोइंग टू बी प्रिमिटिव.
So all the working mechanisms, all the functions and of all of these things are done by, you know, very very simpler and primitive cell types. But agar main bolu complex organism ke bare mein, theek hai, agar hum log baat karte hain complex organism ke bare mein, complex organism mein yahi kaam jo hai na, it is taken care by different different types of cells or tissue which is called as division of labor. तो कॉम्प्लेक्स एनिमल में यही सेम चीज़ जो है ये इज वर्किंग विद द हेल्प ऑफ डिवीजन ऑफ लेबर. सो अलग अलग काम अलग अलग मैकेनिज्म से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स में जो चीज़ें हैं वो चलती रहती हैं. एंड सिमिलरली जैसे अगर मैं बात कर रहा हूँ इन स्पीशीज का, नाउ दीज स्पीशीज आर द वंस विच आर मेंटेनिंग देयर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, बी इट स्मॉलर दैट इज सिंपलर ऑर्गेनिजम्स, बी इट कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स. ठीक है ना, हायर ऑर्गेनिजम्स में अगर मैंने, जैसे कि मैंने पहले ही मेंशन किया, अगर मैं हायर ऑर्गेनिजम्स का बात करता हूँ, ओके, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट हायर ऑर्गेनिजम्स वी हैव टू मेक श्योर दैट वी हैव टू सिस्टम्स इन प्लेस. वन इज नर्वस सिस्टम, ओके, विच इज अ काइंड ऑफ इलेक्ट्रिकल सिस्टम. यस, एंड एट द सेम टाइम वी ऑल्सो हैव टू हैव वॉट इज कॉल्ड एज endocrine system. Now endocrine system is the one which is making sure the chemical system of the body. So chemical control जो है वो सारा का सारा endocrine system के अंदर है. Guys, हम लोग इस chapter में primarily we are going to deal with humans. Okay? We are just going to understand some basics about lower organisms. But other than that, हम लोग specifically, हम लोग सिर्फ और सिर्फ हायर ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात करने वाले हैं. ठीक है, सो सबसे पहले अगर मैं एक लोअर ऑर्गेनिज्म का बात करूँ, सो लेट्स अंडरस्टैंड द वेरी इंपॉर्टेंट नर्वस सिस्टम इन हाइड्रा. यस, तो एक चीज़ समझ लेते हैं, दैट इज एज यू कैन सी हियर इन द डायग्राम, वी हैव डायग्राम इन फ्रंट ऑफ यू, सो वी कैन अंडरस्टैंड द नर्वस सिस्टम इन हाइड्रा. ओके, हाइड्रा ना, हाइड्रा इज द, इसका जो NS लिख रहा हूं मैं नर्वस सिस्टम को, इट इज द मोस्ट प्रिमिटिव. काफी ज्यादा सिंपल है. ठीक है, एट द सेम टाइम इसके पास क्या है, सो इफ यू लुक इन द डायग्राम वेरी वेरी केयरफुली, इट हैज डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेंसरी सेल्स. ठीक है, इसके पास सेंसरी सेल्स भी है एंड इट ऑल्सो हैज डिफरेंट नर्व सेल्स. सेंसरी सेल्स भी है, नर्व सेल्स भी है, एंड दीज नर्व सेल्स, ओके, दीज नर्व सेल्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर, सो द एंटायर नेटवर्क ऑफ द सेल्स टुगेदर आर इज गोइंग टू फॉर्म वॉट इज कॉल्ड एज द नर्व नेट. आई होप यू कैन सी दैट इन द डायग्राम हियर, दैट देयर इज फॉर्मेशन ऑफ अ नर्व नेट. नाउ स्पीकिंग अबाउट नर्व नेट, देयर आर टू नर्व नेट इन केस ऑफ हाइड्रा. हाइड्रा के अंदर दो नर्व नेट्स प्रेजेंट हैं. सबसे पहले एक एपिडर्मिस की तरफ है द लेयर, द अपर सरफेस ऑफ द हाइड्रा, एक एपिडर्मिस की तरफ है, एंड दूसरा जो है दैट इज प्रेजेंट टुवर्ड्स द गैस्ट्रोडर्मिस. ओके, सो दीज आर टू डिफरेंट नर्व नेट सिस्टम. ऐसे जैसे कि मैंने बताया कि इनके अंदर पूरा जो सेंसरी सेल्स रहेंगे या फिर नर्व सेल्स रहेंगे, दे विल बी यू नो प्रेजेंट ऑल ओवर द बॉडी. एंड जब मैं नर्व नेट के बारे में बात करता हूँ तो इनके पास दो नर्व नेट है, एक एपिडर्मिस है, दूसरा गैस्ट्रोडर्मिस के अंदर लोकेटेड है. जो सेंसरी सेल्स है ना स्टूडेंट्स, सेंसरी सेल्स, दी सेंसरी सेल्स आर स्कैटर्ड. मतलब क्या, पूरे बॉडी में ये स्कैटर्ड है. ठीक है, एंड दे ऑल्सो हैव टेंटैकल्स, एज यू कैन सी इन द डायग्राम, कैन यू लुक इन द डायग्राम, दे हैव टेंटैकल्स. सो टेंटैकल्स विच आर प्रेजेंट, नाउ टेंटैकल्स विल बी वेरी वेरी यूजफुल फॉर डिफरेंट पर्पसेस, जैसे फॉर एग्जांपल टू कैच द प्रे, टू डिटेक्ट द प्रे. इट कैन ऑल्सो हैव डिफरेंट काइंड ऑफ टॉक्सिन्स विच मे बी वेरी वेरी हेल्पफुल फॉर किलिंग द प्रे. सो टेंटैकल्स मे बी प्रेजेंट. नाउ देयरफॉर न्यूरॉन्स विच हैव फाइबर्स, बट देयर इज नो सेंसरी और मोटर नर्व.
देखो ना, लॉजिकल बात है ना, सेंसरी नर्व है ना मोटर नर्व है, वजह तो अभी आप भी गेस कर ही सकते हो कि भाई ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल तरीके का ऑर्गेनिज्म है, काफ़ी सिंपल है एनिमल, काफ़ी सिंपल है, तो कॉम्प्लेक्स कोई भी चीज़ इसके अंदर प्रेजेंट, एकदम एकदम स्ट्रक्चर अगर आप एकदम अच्छे से देखोगे तो इट इज़ सिंपल, वेरी वेरी सिंपल। या नाउ एट द सेम टाइम हाइड्रा के अंदर, ठीक है, हाइड्रा के अंदर जो सेंसरी सेल्स का एक्टिवेशन है वो कभी भी हो सकता है, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन कि कौन सा प्रे है, क्या है वगैरह वगैरह। सो देयरफॉर नर्वस सिस्टम इनका काफ़ी ज़्यादा डिफ्यूज्ड है, ये चीज़ में नोट करने जैसा है, ठीक है। नाउ डिफ्यूज्ड नर्वस सिस्टम मतलब स्कैटर्ड है, मतलब कॉन्सेंट्रेटेड नहीं है, इज द फर्स्ट इंपॉर्टेंट लैंडमार्क एवोल्यूशन में। सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई लैंडमार्क रहेगा तो दैट विल बी द डिफ्यूज नर्वस सिस्टम फॉर फॉर्मेशन ऑफ द एग्जैक्ट नर्वस सिस्टम। सो प्रॉपर नर्वस सिस्टम जो हम लोग आगे ह्यूमंस में पढ़ने वाले हैं, उससे पहले ये डिफ्यूज नर्वस सिस्टम था, और ये डिफ्यूज नर्वस सिस्टम वॉज द मेजर रीजन एज टू यू नो फॉर्मेशन और एवोल्यूशन ऑफ अ वेरी मोर डिटरमाइंड एंड अ वेरी कॉम्प्लेक्स काइंड ऑफ अ नर्वस सिस्टम। सो देयरफॉर नाउ इट इज ऑल्सो सीन इन टीनोफोरा, ये भी एक टाइप का फाइलम है एनिमल किंगडम में गाइस। सो वी आर नॉट गोइंग इन डिटेल्स ऑफ इट, बट टीनोफोरा के अंदर भी यू विल हैव यू नो एंटेरिक सिस्टम और द गट वॉल। सो टीनोफोरा इज ऑल्सो वन सच एग्जाम्पल वेयर नर्वस सिस्टम इज ऑल्सो प्रोमिनेंट इनफ। सो हाइड्रा के बारे में देख लिया हम लोगों ने, हाइड्रा का नर्वस सिस्टम कैसे होता है वो देख लिया। लेट्स ऑल्सो अंडरस्टैंड वन मोर ऑर्गेनिज्म, वन मोर यू कैन से वर्म विच इज कॉल्ड एज प्लेनेरिया। सो द नर्वस सिस्टम इन प्लेनेरिया, ना प्लेनेरिया के अंदर जो नर्वस सिस्टम है इट बिलोंग्स टू, फर्स्टली इट बिलोंग्स टू प्लैटीहेलमिंथेस एंड इट इज द मोस्ट प्रिमिटिव, एनिमल हैविंग नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम जो है प्रॉपर वाला वो एकदम प्रिमिटिव है, बट ये सबसे इसके अंदर आपको दिख सकता है, एंड प्राइमरीली देर इज सेंट्रल नर्वस सिस्टम विच इज सीन, ठीक है। नाउ दिस सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज लोकेटेड ऑन द वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी, आई होप यू नो वेंट्रल, वेंट्रल इज आगे वाला साइड, सो इट इज लोकेटेड ऑन द वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी वॉल और बॉडी। एट द सेम टाइम इट ऑल्सो हैज यू नो देर इज अ स्मॉल स्पॉट और मास, दिस मास इज वॉट इज कॉल्ड एज सिफेलिक गैंग्लियन, ना गैंग्लियन गाइज इज द कलेक्शन ऑफ नर्व्स, कैन यू सी हियर इट इज इनवर्टेड यू, सो इट अपियर्स टू बी इनवर्टेड यू शेप, यस इनवर्टेड यू शेप में आपको ये गैंग्लियन दिख सकता है। एट द सेम टाइम, देर इज ऑल्सो वेंट्रल इफ यू सी, ठीक है, वेंट्रली अगर आप देखोगे तो देर इज ऑल्सो वॉट इज कॉल्ड एज वी एन सी। नाउ गाइज वॉट इज वी एन सी, स्टैंड फॉर वेंट्रल, नर्व कॉर्ड, ठीक है। वेंट्रल नर्व कॉर्ड इज ऑल्सो प्रेजेंट एंड दे आर इंटरकनेक्टेड टू ईच अदर, ठीक है। कैन यू सी दिस, एक पूरा ऐसा जो पैसेज जा रहा है, ऐसा पूरा जो कनेक्शन जा रहा है, तो ये दोनों ना एक दूसरे से कनेक्टेड है, ओके। Both the VNCs are connected to each other. Yes, both the VNCs are connected to each other. एक दूसरे से वो काफी ज्यादा connected है with the help of you know transverse nerve. Can you see this? Transverse nerve. Now, because of this connection, the appearance, okay, जो अपियरेंस आता है दैट इज लैडर लाइक। देखो ना सीडी जैसा दिख रहा है, ना पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो सीडी जैसा दिख रहा है, एंड देयरफॉर इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट सिस्टम्स विच प्लेनेरिया हैज। एट द सेम टाइम इट ऑल्सो हैज सेंसरी सेल्स, अगेन
सेंसरी सेल्स आप गेस कर सकते हो फंक्शन क्या हो सकता है इनका. सेंसरी सेल्स विच आर प्रेजेंट एंड आईज विच आर ऑल्सो कॉल्ड एज फोटो सेंसरी स्ट्रक्चर. सो द फोटो सेंसरी स्ट्रक्चर और द आईज आर लोकेटेड ऑन द डॉर्सल साइड ऑफ द बॉडी. ठीक है, इट दे आर लोकेटेड ऑन द डॉर्सल साइड ऑफ ब्रेन. दैट इज हाउ इट इज लुकिंग. सिंगल सेंसरी नर्व्स, सिंगल सेंसरी नर्व्स और सेंसरी सेल्स आर अगेन सीन स्कैटर्ड. मतलब पूरे बॉडी में सेंसरी सेल्स इनके पूरे पूरे स्कैटर्ड है. ठीक है, अभी इधर हम लोग को समझ में क्या आ रहा है कि भाई लोअर ऑर्गेनिजम्स में आप जब देखते हो तो नर्वस सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा डिफाइंड नहीं है. इट इज़ नॉट एट ऑल डिफाइंड. बट वेन वी कम टू कॉम्प्लेक्स एनिमल्स लाइक ह्यूमन्स, जो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, ह्यूमन्स के अंदर इफ़ यू नोटिस वेरी केयरफुली दैट द सिस्टम इज़ वेरी वेरी ऑर्गेनाइज, जो हम लोग अभी डिस्कस करेंगे. बट द ओनली बेसिक पर्पज यहाँ पर यह था कि आप जब लोअर ऑर्गेनिजम्स के बारे में जानते हो या जब लोअर ऑर्गेनिजम्स को देखते हो तो एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाता है, आउट एंड ओपन हो जाता है कि येस लोअर ऑर्गेनिजम्स विल हैव डिफ्यूज काइंड ऑफ अ नर्वस सिस्टम, कि जहाँ पे प्रॉपर कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है. जहाँ पे आप अगर आप प्लेनेरिया का ही बात कर लो, प्लेनेरिया का देर इज नो प्रॉपर ब्रेन एज सच. ओके, दे हैव गैंग्लिया. ठीक है ना, वॉट इज गैंग्लिया? गैंग्लिया अगेन एज आई सेड इट, दे आर द कलेक्शन ऑफ द न्यूरॉन्स और द नर्व्स. वी विल बी डिस्कसिंग मोर अबाउट इट इन द लेटर क्लासेस. देर इज ऑल्सो यू नो देर इज नर्व कॉर्ड. सो द सिस्टम इज नॉट दैट ऑर्गेनाइज. येस द बिगिनिंग डेफिनेटली हैपन, प्रिमेटिव स्टेज में नर्वस सिस्टम डेफिनेटली था, बट एकदम ऐसा स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा. ओवर द एवोल्यूशन येस इट वॉज सीन. जैसे जैसे एनिमल्स इवॉल्व होते गए, जैसे जैसे एनिमल्स डेवलप होते गए, वैसे वैसे धीरे धीरे एवोल्यूशन हुआ. एंड एवोल्यूशन होने के बाद फाइनली देर वॉज अ प्रॉपर डेडिकेटेड नर्वस सिस्टम सीन विच वॉज मेकिंग श्योर दैट येस द एनिमल विच इज प्रेजेंट, द एनिमल विच इज सीन हैज़ अ प्रॉपर नर्वस सिस्टम. तो मतलब इन दो एनिमल्स को कट थोड़ा सा डिस्कशन करने का एक ही मेजर इंटेंशन था कि टू मेक अस अंडरस्टैंड दैट द नर्वस सिस्टम इज वेरी वेरी स्कैटर्ड इन लोअर ऑर्गेनिजम्स, इट इज डिफ्यूज. बट हायर ऑर्गेनिजम्स में जब अपन बात करते हैं, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम वी हैव अ वेरी कॉन्सेंट्रेटेड नर्वस सिस्टम विच हैज़ इट्स ओन फंक्शन, विच हैज़ इट्स ओन रोल एंड विच इज़ वेरी वेरी स्पेशलाइज्ड. Definitely, I would also like to talk about our courses at Study Life. We have three major courses which are catering to different needs of the students. जैसे जैसे जो student को जो requirement रहेगा उसके हिसाब से हमारे पास Study Life, at Study Life we have different modules which are available. So the full course which covers IIT JEE, NEET and MHT CET is full course which can you can subscribe to at rupees 10,000. If you want to have a test, if you want to have a glance over a particular topic or a particular subject or a particular chapter, you can definitely take our test series to check your level of understanding, to check the level of evaluation, assessment, how much aapne kitna recollect kiya hai, kitna memorize kiya hua hai. Wo cheez aap definitely check kar sakte ho test series se, which is at 999, which again covers IIT, JEE, NEET and MHT CET. If you have any doubt at one chapter, एक ही चैप्टर में आपको डाउट है, फिजिक्स में डाउट हो सकता है, केमिस्ट्री में डाउट हो सकता है, मैथमेटिक्स में डाउट हो सकता है, बायो में डाउट हो सकता है. सो इफ यू हैव एनी डाउट्स एट वन पर्टिकुलर चैप्टर, सो वी ऑल्सो हैव चैप्टर वाइज माइक्रो कोर्सेस. नाउ दीज माइक्रो कोर्सेस विल इंश्योर दैट यू द एंटायर कवरिंग द एंटायर सिलेबस के अंदर के जो आपको माइक्रो चैप्टर्स है, जो चैप्टर वाइज जो आपको डाउट आ रहा है वो भी क्लियर रहेगा एट जस्ट ₹99. सो आई विल डेफिनेटली रिकमेंड यू टू प्लीज सब्सक्राइब to this, check this courses out and you'll definitely enjoy them. Now moving on to the next part, which is the neural tissue. Yes, अभी ये समझना हमको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, that we have to understand what is the neural tissue. Yes, now when we talk about neural tissue is exactly the nervous tissue. ठीक है, nervous tissue जो है ना, it is consisting mainly of two types of cells,
ओके, दो टाइप ऑफ सेल्स से ये बनता है. सबसे पहला इट इज कॉल्ड एज न्यूरॉन्स, ओके, एंड नेक्स्ट इज कॉल्ड एज न्यूरोग्लिया. हम लोग न्यूरॉन्स के बारे में भी पढ़ने वाले हैं, हम लोग न्यूरोग्लिया क्या होता है ये भी पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना. न्यूरोग्लिया और ऑल्सो कॉल्ड एज द ग्लियल सेल्स, और एक नाम है इसका, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द ग्लियल सेल्स, ठीक है ना. जब मैं बात करता हूँ नर्व के बारे में, गाइस पे अटेंशन, ओके, व्हेन आई टॉक अबाउट नर्व, नर्व इज एग्जैक्टली, इफ आई वांट टू डिफाइन इट, इज अ बंडल ऑफ एक्सॉन्स, ओके, बंडल ऑफ एक्सॉन्स व्हिच इज आउटसाइड द सीएनएस. ठीक है, अभी आप पूछोगे एक्सॉन क्या, तो कैन यू सी दिस, दिस लॉन्ग सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर व्हिच इज प्रेजेंट, दैट इज कॉल्ड एज द एक्सॉन, व्हिच इज, if at all there is collection, it is called as nerve. agar it is present inside the CNS, then it is called as tract. kya bolenge hum log usko, tract. yeah, at the same time nerves can be of three types. it can be of sensory, it can be motor, and it can be mixed. ओके, अभी इसका मतलब क्या है, अगर मैं बोलता हूं सेंसरी नर्व के बारे में, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट सेंसरी नर्व, इट इज गोइंग टू टेक द सिग्नल और द इम्पल्स फ्रॉम सेंस ऑर्गन्स टू सीएनएस व्हिच इज द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. अगर मैं बात करता हूं मोटर नर्व का, so it is going to take the signal from the CNS to the sense organs. Yes, and when I'm talking about mixed nerve, can I say mixed nerve kya karega, guess karo. Yes, very good. It can have the both functions, wo dono functions kar sakta hai. So these are the three different types of nerves which are present, which can, you know, be present in the entire nervous system. And also one thing important is that now the when we talk about particular structure like neuron, theek hai, neurons ya nerve cells ke bare mein, to nerve cells ka pehla na sabse pehle hum logo na structure janna zaruri hai. Sabse pehle apan neurons ya fir nerve cell ka structure janne ka koshish karte hain, which is present here on the left side. Now it has, see, ना न्यूरॉन्स इतने सिग्निफिकेंट और इतने इंपॉर्टेंट है क्यों, काफी कॉमन क्वेश्चन क्या है ऐसा, ठीक है ना. दिस न्यूरॉन्स दे आर द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम, मतलब पूरे नर्वस सिस्टम का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट अगर कोई रहेगा तो वो न्यूरॉन ही है. अगेन इन लोअर क्लासेस यू मस्ट हैव स्टडीड, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स, वी आर नॉट गोइंग टू गो इन डिटेल्स ऑफ इट. इट कैन बी यूनिपोलर न्यूरॉन, ओके, इट कैन बी बाईपोलर न्यूरॉन, एंड इट कैन बी मल्टीपोलर न्यूरॉन, ठीक है. जो लेफ्ट साइड में अभी आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, दैट इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ विच काइंड ऑफ न्यूरॉन, यस, इट इज अ टाइप ऑफ अ मल्टीपोलर न्यूरॉन, ठीक है. सो अभी मल्टीपोलर न्यूरॉन का देखो, सबसे पहला देयर इज सेल बॉडी, ओके, व्हिच इज आल्सो कॉल्ड एज साइटॉन. यस, कैन यू सी दिस, दिस पिंकिश कलर का पार्ट व्हिच इज कॉल्ड एज सेल बॉडी ऑफ साइटॉन. नाउ द एंटायर साइटॉन का बीच वाला हिस्सा, ठीक है, मिडल, देयर इज न्यूक्लियस व्हिच इज प्रेजेंट. यस, न्यूक्लियस सेल बॉडी से, नाउ अंडरस्टैंड दिस, ना, सेल बॉडी से there is outgrowth which is seen, ठीक है, outgrowth which is seen. Now this outgrowth, can you see here, dendron, dendrite, have you heard of these words, have you heard of these words? So therefore if you have not, I will definitely tell you. But apart from the cell body, ठीक है, cell body के अंदर nucleus भी है, there is also nucleolus. Again nucleolus is very very important in case of RNA, ठीक है, and the it can definitely have a cytoplasm which is called as न्यूरोप्लाज्म. यस, सो टिपिकल टाइप का सेल है भाई, टिपिकल टाइप का सेल है. या ना व्हेन वी टॉक अबाउट इट, एट द सेम टाइम देयर इज आल्सो लॉन्ग क्लियर फिल्म, यू कैन अंडरस्टैंड दिस, देयर इज अ क्लियर फिल्म ऑफ
cytoplasm, which is surrounding the nucleus. ठीक है, मतलब न्यूक्लियस के आजू बाजू. अगर आपको डायग्राम रिकलेक्ट हो रहा होगा, सो दैट इज वट इज कॉल्ड एज न्यूरो फाइब्रल्स. इट दे आर फाइबर लाइक स्ट्रक्चर्स. ठीक है, दे आर फाइबर लाइक स्ट्रक्चर्स. एट द सेम टाइम देर आर स्मॉल ऑर्गनल्स विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगेन. नाउ दीज आर कॉल्ड एज निसल ग्रेन्यूल्स. Nissl granules. Now, Nissl granules are the ones which are actually the riboprotein components. Riboprotein. So, Nissl granules are very, very important. They are also important for the normal functioning of the neuron. Okay. They are also major role player for synthesis. Okay. They are major role player for synthesis of different neurotransmitters. अभी न्यूरोट्रांसमीटर सिंपल टर्म्स में अगर अपने को जानना रहेगा तो इट विल हेल्प इन द कंडक्शन. ठीक है, कंडक्शन के लिए हेल्प करता है वो. सो इट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. न्यूरो फाइब्रल्स जो है, जो अभी हम लोगों ने ऊपर डिस्कस किया, दिस न्यूरो फाइब्रल्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इम्पल्स. मतलब एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में ट्रांसफर, अगर मुझे इंपल्स ट्रांसफर करना है तो उसके लिए मुझे न्यूरो फाइब्रल्स आर वेरी वेरी हेल्पफुल. एट द सेम टाइम इफ यू जस्ट गो बैक टू द डायग्राम, यू कैन सी हियर दैट देयर आर, कैन यू सी दिस, जहां से ऐसा हेयर लाइक, यू नो, फाइन हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकल रहा है, दीज आर कॉल्ड एज डेंड्रॉन्स. ओके, दीज आर डेंड्रॉन्स. डेंड्रॉन्स आर अराइजिंग from cyton, yes, cyton या फिर cell body, यहाँ से arise होते हैं and they are further branched. They are further branched into what is called as dendrites. Yes, my dear students, dendrites से further branched है, फिर उधर से. Now see, understand this. अगर अभी मैं cyton का base लूँ ना, साइटॉन का बेस, इट इज गोइंग टू गिव यू वॉट इज कॉल्ड एज लॉन्ग प्रोसेस विच इज कॉल्ड एज एक्सॉन. ठीक है, ये वाला बेस एक्सॉन देगा. नाउ एक्सॉन इज अ लॉन्ग प्रोसेस. ठीक है, इट इज अ वेरी वेरी लॉन्ग प्रोसेस विच इज हेल्पफुल इन कंडक्शन ऑफ द नर्व. एक चीज यहाँ पे आपको नोट करना जैसा है कि निसल ग्रेन्यूल्स एबसेंट होते हैं. निसल ग्रेन्यूल्स आर एबसेंट इन एक्सॉन्स, दे आर नॉट सीन. Yes, at the same time, the end of the axon, ठीक है, ये समझ लो जरा बात. The end of the axon, I'll वापस मैं डायग्राम आपको दिखाता हूँ. The end of the axon is what is called as the telodendron. Yes, telodendron. This, can you see axon terminal? These are the ends of the axon, so which is called as the telodendrons. So, इनका काम क्या पता है? एक्सॉन का काम क्या पता है? एक्सॉन विल कैरी द मैसेज अवे फ्रॉम साइटॉन. साइटॉन से मैसेज दूर लेके जाता है, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में, एक न्यूरॉन से दूसरे. तो ट्रांसमिशन जो है वो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन पे करने का काम जो है वो एक्सॉन का होता है. एंड फाइनली एक्सॉन से इट इज गोइंग टू रीच टू एक्सॉन टर्मिनल. यस माय डियर स्टूडेंट्स, सो एक्सॉन से एक्सॉन टर्मिनल में जाएगा. एक्सॉन टर्मिनल कैन गेट अटैच्ड. ठीक है, एक्सॉन टर्मिनल जो रहेगा, it can further get attached to a gland or it can get attached to a muscle depending upon ki wo kahan pe wo neuron attach ho raha hai, which is called as a neuromuscular junction, jiske bare mein abhi filhal hum log baat nahi karenge, but yes, you must be knowing this. Theek hai, the gap, pay attention, the gap or the space between two neurons, okay, is what is called a synapse.
इम्पॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा. मतलब अगर डायग्रामेटिकली मुझे रिप्रेजेंट करना रहा तो इफ़ आई ड्रॉ न्यूरॉन लाइक दिस, सो दिस इज़ वन न्यूरॉन रफली आई एम ड्रॉइंग. ओके, सो अगेन यू हैव योर एंडिंग्स एंड देन यू हैव, देन अगेन यू हैव से फॉर एग्जाम्पल ऐसा. ठीक है, सो अभी इसका जो बीच का जो ये एरिया है ना, दिस स्पेस इज वॉट इज कॉल्ड एज सिनेप्स. सिनेप्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज मेकिंग श्योर दैट देर इज सम लिटिल लिटिल वेरी नैनोमीटर स्पेस. बट सिग्नल के ट्रांसमिशन के लिए वो इम्पॉर्टेंट है. सिग्नल के ट्रांसमिशन के लिए जो सिनेप्स है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं. कैसे, वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द अपकमिंग लेक्चर्स डेफिनेटली. सो या अपार्ट फ्रॉम दैट ऑल्सो वी हैव टू नो दैट जो साइटॉन्स है, तो साइटॉन्स है, साइटॉन्स. सो दीज साइटॉन्स आर जनरली फाउंड इन साइड द ब्रेन. दे आर ऑल्सो फाउंड इन साइड द सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दैट इज एक्चुअली द स्पाइनल कॉर्ड. यस, सो इट इज ऑल्सो फाउंड इन डिफरेंट डिफरेंट एरियाज विच इज, जैसे कि मैंने बताया ब्रेन है, फिर देन देर इज सेंट्रल नर्वस सिस्टम विच इज पर्टिकुलरली इन्वॉल्विंग स्पाइनल कॉर्ड. या एंड ऑल्सो at the same time there is one structure which is called as the basal nuclei which you should know. Now basal nuclei aise structures hai which are the small group of cell bodies which is cyton, chota chota groups of cell bodies ka which is present inside the brain. So collection of cytons or collection of small cell bodies inside the brain is what is called as basal nuclei. इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ फिलहाल इट इज कलेक्शन ऑफ साइटॉन्स इनसाइड ब्रेन एंड स्पेसिफिकली ब्रेन के अंदर देर इज वन एरिया विच इज कॉल्ड एज व्हाइट मैटर. अभी व्हाइट मैटर क्या होता है वी आर गोइंग टू डिस्कस अहेड, बट जस्ट रिमेंबर दैट दिस इज कॉल्ड एज बेसल न्यूक्लियर. यस, एट द सेम टाइम वी ऑल्सो मस्ट नोट दैट न्यूरोन्स. ओके, जब हम लोग न्यूरॉन्स के बारे में गाइस बात करते हैं ना, न्यूरॉन्स, दीज न्यूरॉन्स कैन बी ऑफ टू टाइप्स. इट कैन बी मेड्यूलेटेड न्यूरॉन, ओके, और एल्स इट कैन बी नॉन मेड्यूलेटेड न्यूरॉन. इफ यू रिकलेक्ट, मेड्यूलेटेड न्यूरॉन ऐसे न्यूरॉन्स होते हैं जिनको माइलिन शीथ होता है. इफ यू गो बैक, जस्ट गो बैक टू द डायग्राम, कैन यू सी दिस माइलिन शीथ. तो ये कौन सा टाइप का न्यूरॉन है, तो ये मेड्यूलेटेड न्यूरॉन है. मेड्यूलेटेड न्यूरॉन में होता क्या, देर इज अ कवरिंग ऑफ अ माइलिन शीथ एंड नॉन मेड्यूलेटेड न्यूरॉन डू नॉट हैव माइलिन शीथ. मेड्यूलेटेड न्यूरॉन का कंडक्शन जो है, ओके, दैट इज 50 टाइम्स फास्टर. The conduction of medullated neurons is 50 times faster. काफ़ी ज़्यादा fast होता है as compared to non-medullated neuron because already there is a covering, so signal is going to jump. You must have also heard in 11th standard which is called as saltatory conduction. Saltatory or saltatory conduction, जहाँ पे impulse जो है वो एक node of Renoir से दूसरे node of Renoir में jump करता है, तो jumping of the signal happens. So all of that things are already been covered in 11th standard. But just to give you a quick glimpse here, that medullated neuron का conduction is 50% much faster as compared to non-medullated neuron. Talking about the three important layers, तो which are endoneurium. एंडोन्यूरियम है, देन यू हैव व्हाट इज कॉल्ड एज पेरिन्यूरियम एंड देन यू हैव व्हाट इज कॉल्ड एज एपिन्यूरियम. दिस आर द थ्री डिफरेंट लेयर्स एंड हैव डिफरेंट फंक्शंस व्हिच वी आर गोइंग टू डिस्कस. देयर इज आल्सो ब्लड व्हिच इज प्रेजेंट टू सप्लाई द न्यूट्रिएंट्स एंड गैसेस. ब्लड विल प्रोवाइड न्यूट्रिएंट्स थ्रू द एंटायर न्यूरॉन्स. Nutrients can there, there is also provision of oxygen which will make sure that the neurons are working and they're continuously passing the signal. जिसके मैंने बताया था कि neural tissue में दो important cells को बात करना है आपको, एक खुद neurons थे, दूसरा था what is called as neuroglial cells. Yes. Now what are exactly neuroglial cells? They are far, now देखो neuroglial का cells का जो count है ना, they are far greater in number. ठीक है, in number than neurons. Neurons से काफ़ी ज़्यादा quantity में होते हैं. ठीक है, and
दे आर एक्चुअली द सपोर्टिंग सेल गाइस, मतलब न्यूरॉन्स का पूरा देखभाल करने के लिए न्यूरोग्लियल सेल्स होते हैं और दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज ग्लियल सेल्स, सो दे आर द सपोर्टिंग सेल्स. नाउ दिस टर्म न्यूरोग्लिया, ठीक है, खास करके जब अपन न्यूरोग्लिया का बात करते हैं तो ये वर्ड आप तभी यूज करते हो व्हेन द सपोर्टिंग सेल्स आर प्रेजेंट इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दे आर प्रेजेंट इन द पेरीफेरल नर्वस सिस्टम. ठीक है, दे आर डिराइव फ्रॉम द सेम एम्ब्रियोनिक ओरिजिन, दे हैव अ सेम एम्ब्रियोनिक ओरिजिन विच इज एक्टोडर्म. ओके, आई होप यू नो वॉट इज एक्टोडर्म. सो द एंटायर ह्यूमन बॉडी इज मेड अप ऑफ थ्री जर्म लेयर्स, वन इज एक्टोडर्म, मेसोडर्म एंड एंडोडर्म. सो जो नर्वस टिश्यू का सारे टिश्यूज इसके अंदर जो इन्वॉल्व है वो सारे के सारे दे आर मेड अप ऑफ एक्टोडर्म. नाउ लेफ्ट साइड में एज यू कैन सी देयर आर सिक्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूरोग्लियल सेल्स. द वेरी फर्स्ट इज वॉट इज कॉल्ड एज एपेंडाइमल सेल्स, सेकेंड इज कॉल्ड एज द ऑलिगोडेंड्रोसाइट्स, थर्ड इज कॉल्ड एज द सैटेलाइट सेल्स, फोर्थ इज कॉल्ड एज द एस्ट्रोसाइट, fifth is microglia and sixth is Schwann cells. Yeah, these are six different types of neuroglial cells which we are going to also understand through this table. Yeah, now what is exactly, to sabse pehle apan samajhte hain ki central nervous system mein kaun se kaun se type ke neuroglial cells hai. So central nervous system, as you can see, oligodendrocyte is there, microglia hai, third is astrocyte and fourth is ependymal. To ye charo cells jo hai they are present in the central nervous system. Okay, now if you talk about oligodendrocytes, these cells have a very few branches and mainly they form the myelin sheath. Important hai, myelin sheath banate hain, theek hai, and myelin sheath is an insulating sheath which is made up of protein and fatty substances. So ye generally myelin sheath banane mein help karte hain, which is very very helpful in quick transmission. Abhi just bataya maine, jo medullated nerve hota hai uska conduction ya uska transmission kafi zyada fast rehta hai, so uska wo banane mein kafi zyada help karta hai. Microglial cells are these cells which are very very small, yes, and they're derived from monocytes. Monocytic type ka WBC hai guys, theek hai, and they can go at the site of injury, dead neurons and cell debris in the central nervous system, and they can also mediate immune response in the CNS. So matlab ek type ke ye kaise cells hai pata hai, defense cells hai, immune cells hai. Agar koi neuron ko kuch injury hua hai, koi cell neuron ka cell dead ho gaya hai, kuch major infection hua hai nervous system ke andar, to ye ek immune response generate kar sakta hai, immune रिस्पॉन्स को टैकल कर सकता है पूरे नर्वस सिस्टम के अंदर. इसकी वजह से माइक्रोग्लिया इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट सेल्स इन द नर्वस सिस्टम. देन एस्ट्रोसाइट्स आर अगेन दे आर स्टार लाइक सेल्स विच आर मोस्ट अबंडेंट ग्लियल सेल्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा क्वांटिटी में एस्ट्रोसाइट्स हैं. दे हैव वेरीड रोल्स, they are important in secretion and absorption of neural transmitter, that is neurotransmitter jo hota hai uska absorption ho gaya, uska secretion ho gaya, wo bhi dhyan deta hai. It is also helpful in maintenance of the blood brain barrier. Now blood brain barrier kya hai, ek naya concept yahan pe dekho, koi bhi cheez hoga na hamare body ke andar, koi bhi cheez easily nervous system ke andar pass nahi ho sakta. ठीक है, एक छोटा सा पतला सा बैरियर होता है विच इज मेड अप ऑफ दीज सेल्स विच विल एंश्योर कि कौन सा मटेरियल आना चाहिए कौन सा मटेरियल नहीं आना चाहिए. सो एक टाइप का गेट है ये जिसको आप बोलते हो ब्लड ब्रेन बैरियर. नॉट एवरी फ्लूइड, नॉट एवरी सब्सटेंस, नॉट एवरी सॉल्यूट विल बी एबल टू पास थ्रू इट, एंड देयर फोर हु इज लुकिंग टू इट कि कौन सा चीज आना चाहिए कौन सा चीज नहीं आना चाहिए, दैट इज एस्ट्रोसाइट्स. सो एस्ट्रोसाइट्स आर द वंस विच आर लुकिंग फॉरवर्ड कि विच सब्सटेंस शुड कम इन एंड विच शुड नॉट कम इन विद द हेल्प ऑफ वॉट इज कॉल्ड एज ब्लड ब्रेन बैरियर. दे विल ऑल्सो रेगुलेट द ट्रांसमिशन ऑफ द इलेक्ट्रिकल इम्पल्सिस विद द ब्रेन. सो कौन से स्पीड में कितना ट्रांसमिशन हो रहा है उसका भी ध्यान एस्ट्रोसाइट्स रखते हैं. At the same time, ependymal cells, they are formed of single squamous or columnar cells. They are type of epithelial tissues, if you remember. It has already been covered in 11th standard. Often ciliated epithelial cells, ciliated, I hope you know, small aisa hair-like structure hota hai, usko ciliated bolte hai, which are lining the ventricles or the brain cavities. Now, this ventricle is not of the heart. Brain ke andar bhi ventricles hota hai, aur usko hum log detail mein discuss karne wale, aane wale lectures mein. Mainly they're responsible for production and probably they're also important for circulation of CSF. CSF stands for cerebrospinal fluid. We're going to discuss detailed about CSF in the coming lectures. So therefore ependymal cells are very very helpful in maintaining the level of the CSF. So सेंट्रल नर्वस सिस्टम में हम लोगों ने चार अलग अलग टाइप के सेल देख लिए.
peripheral nervous system with two, Schwann cells and satellite cells. Schwann cells are the most abundant glial cells of the PNS. देखो इधर कौन से था एस्ट्रोसाइट्स था CNS में, PNS में Schwann cells है. They produce myelin sheath around medullated nerves of the PNS. मतलब PNS के अंदर जो nerves है ना उनको ये मेड्यूलेट करने का काम करता है Schwann cells. Satellite cells, they support the function of neuron. Very easy function. So हम लोगों ने अभी तक क्या पढ़ा, हम लोगों ने इंट्रोडक्शन लिया कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का, लोअर ऑर्गेनिजम्स में नर्वस सिस्टम कैसा है तो उसके दो एग्जांपल्स लिए, प्लेनेरिया के बारे में जाना, हाइड्रा के बारे में जाना. उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, न्यूरल टिश्यू देखा, न्यूरल टिश्यू में दो सेल्स देखे अभी तक, न्यूरॉन का पूरा कवर किया है. उसके बाद हम लोगों ने न्यूरोग्लियल सेल्स भी देखे विच आर ऑल्सो कॉल्ड एज ग्लियल सेल्स. सिक्स टाइप के डिफरेंट ग्लियल सेल्स देख लिए हम लोगों ने, ऑलिगोडेंड्रोसाइट्स, माइक्रोग्लिया, एस्ट्रोसाइट्स, एपेंडाइमल सेल्स, Schwann cells एंड सैटेलाइट सेल्स. दीज आर सिक्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यूरोग्लियल सेल्स. उसके फंक्शन के बारे में भी हम लोगों ने जाना. नाउ इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल बी टॉकिंग अबाउट द फर्दर पार्ट एंड विल ऑल्सो अंडरस्टैंड सिनेप्स एंड वी आर ऑल्सो गोइंग टू अंडरस्टैंड हाउ द न्यूरोन विल ट्रांसमिट और हाउ द न्यूरोन इज गोइंग टू कंडक्ट द इम्पल्स और हाउ न्यूरोन इज गोइंग टू ट्रांसमिट द सिग्नल फ्रॉम वन न्यूरोन टू अनदर. If you like our video, please do consider liking the video, comment it in the comment section if you have any kind of doubts, and please do consider subscribing to our channel which is Study Life. At Study Life, we are catering different topics, we are covering different subjects, we are covering all of the syllabus which is there with us. So therefore, definitely please do visit our channel, please subscribe to it, and feel free to connect through the comment section if you have any doubts. Till then, I'll meet you in the next module. Till then, take care, stay safe, and all the best. Keep subscribing and study with Study Life. Thank you.